सो गाइस पहले आप इंस्टाग्राम की वीडियो देखो और उसके बाद इसके फनी कमेंट्स पढ़ते हैं। हुआ हमें भी प्यार हुआ, मुलाकात की है घड़ी अब। तो चलिए शुरू करते हैं। ये कौन सा सिग्नल था? यही मुलाकात पूरी हुई। चुप कर बे कुत्ते। हाय राम, ऐसे किससे प्यार हो जाता है? जली ना, तेरी भी जली ना। ये भाई को क्या हो गया अचानक? इतना दिमाग आता कहाँ से है? मैंने कुछ पूछा मैंने कुछ। आगे जाके अब ये आपसे मुलाकात करेगी।